الرحيم باب البكاء من خشية الله عز وجل. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله: رجل ذكر الله ففاضت عيناه. باب الخوف من الله عز وجل. حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور النبي عن حذيفه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل ممن كان قبلكم يسيء الظن بعمله، فقال لاهله: اذا انا مت فخذوني فذروني في البحر في يوم صائف، ففعلوا به فجمعه الله، ثم قال: ما حملك على الذي صنعت؟ قال: ما حملني عليه الا مخافته، فغفر له. وحدثنا موسى قال حدثنا معتمر قال سمعت ابي قال حدثنا قتاده عن عقبه بن عبد الغافر عن ابي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر رجلا في من سلف او في من كان قبلكم اعطاه الله مالا وولدا، يعني اعطاه، قال: فلما حضر قال لبنيه: اي اب كنت لكم؟ قالوا: خير اب. قال: فانه لم يبتئر عند الله خيرا. فسرها قتاده: لم يدخر، وإن يقدم على الله يعذبه، فانظروا: فإذا مت فاحرقوني حتى إذا صرت فحما فاسحقوني، أو قال: فاسحقوني، ثم إذا كان ريح عاصف فذروني فيه. فأخذ مواثيقهم على ذلك وربي ففعلوا، فقال الله: كن. فقال: فإذا رجل قائم، ثم قال: أي عبدي، ما حملك على ما فعلت؟ قال: مخافتك، أو قال: فرق منك. فما تلافاه أن رحمه الله. قال: فحدثت أبا عثمان قال: سمعت سلمان غير أنه زاد: فذروني في البحر، أو كما حدث. وقال معاذ: حدثنا شعبة عن قتادة سمعت عقبة سمعت أبا سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. بندے کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرے، کیونکہ اللہ کی ذات ہے جو ڈرنے کے قابل ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تعالیٰ اپنی ذات سے تمہیں ڈراتا ہے، ذرا تم اس سے ڈر کے رہنا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے ڈر، کہ ان کے ناراض ہونے کا ڈر رہنا، کہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں. اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی معصیت سے ہوتی ہے، تو نافرمانی سے بچنا ہوتا ہے ڈرنے میں. آدمی نافرمانی سے رکتا ہے یہ سمجھ کے کہ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض نہ ہو جائیں، اور اگر اللہ ناراض ہوں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی سزا جو ہے وہ ہو سکتی ہے کسی بھی وقت، دنیا میں بھی پکڑ سکتے ہیں، آخرت میں بھی، کسی بھی شکل میں، کیونکہ وہ جو چاہیں، جب چاہیں، جیسا چاہیں، جس کے ساتھ چاہیں کر سکتے ہیں. جب آدمی پر اس کا غلبہ ہوتا ہے تو اس کو رونا آتا ہے بعض مرتبہ. اگر کسی آدمی کو اللہ کے ڈر کی وجہ سے رونا آ جائے تو یہ بہت ہی محبوب عمل ہے اللہ کے پاس. اللہ تعالیٰ بے حد خوش ہوتے ہیں اس بندے سے جس کو اللہ کے ڈر کی وجہ سے رونا آ جائے. اس کا یہ بیان ہے. سنا کہ امام بخاری ایک حدیث نقل کر رہے ہیں اس کی، فرماتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہوئے، کہ سات آدمی ہوں گے، یعنی سات قسم کے آدمی ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سائے میں جگہ دے گا کل قیامت میں، جبکہ اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، اور لوگوں کو اپنے ٹائم کے 50,000 سال گزارنے ہوں گے. لوگوں کے پاس وقت گزارنے کے لیے جو ہوگا وہ 50,000 سال کا ہوگا، اور وہاں مکانات کا کوئی سسٹم نہیں ہے، سایوں کا کوئی نظام نہیں ہے، درختوں کے سائے نہیں ہیں، پہاڑوں کے دامن نہیں ہیں، مکانات نہیں ہیں، اور دن جو ہے وہ انتہائی گرم ہوگا،
سورج قریب ہوگا, زمین سے جو قریب ہوتا ہے اب اس وقت جو قریب ہے اس سے کہیں زیادہ قریب ہوگا. کھلی ہوئی دھوپ, سایہ کوئی نہیں, بادل کوئی نہیں, نہ بادل کا سایہ, نہ مکانات کا سایہ, نہ جنگل کے درختوں کا سایہ, نہ آرٹیفیشل نہ قدرتی, ایک اللہ پاک کے عرش کا سایہ ہوگا. اور عرش کا سایہ بہت بڑا ہے, جتنا کو چاہے سما سکتا ہے. تو اس 50,000 سال کا وقت جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے سائے میں کچھ مخصوص لوگوں کا گزروائیں گے, یعنی ان مخصوص صفت والوں کا. لوگ مخصوص نہیں ہوں گے, وہ تو بہت بڑی تعداد میں ہوں گے, لیکن وہ مخصوص صفت ان میں چاہیے, کوالٹی چاہیے ان میں. اس میں سے ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 7 قسم کے آدمی, اگر ان میں یہ بات ہوگی, 7 باتوں میں سے کوئی ایک بات, تو ان کو عرش کا سایہ ملے گا. اس میں سے ایک اس کو ذکر کر رہے ہیں. چنانچہ حدیث کا پوری حدیث نہیں ہے, وہ اسی کا حصہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے در سے رونا آنے پر مشتمل ہے. رجل ذکر اللہ, وہ آدمی جس نے اللہ کو یاد کیا, اللہ کی قدرت کو, اللہ پاک کی, اللہ تعالیٰ کی سزا کو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی انعامات کو, اور اپنی بے غیرتی کو, معصیت کو اس نے یاد کیا, اور اللہ سے ڈر کے ففاوت عیناہ, اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور کوئی محرک نہیں, کوئی اس کو دیکھ رہا نہیں, کسی کو دکھا رہا نہیں, وہ کسی کے ساتھ کوئی بات پیش نہیں آئی, وہ تنہائی میں ہے ایک معنی میں. اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر کر کے اگر اس نے اپنی آنکھوں میں آنسو لے آئے, وہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑے, تو پھر اللہ تعالیٰ ان 7 لوگوں میں اس کو شمار کرتے ہیں جس کو عرش کا سایہ دیں گے. تو اللہ کے لیے رونا اتنا پسند ہے اللہ پاک کو, ان کے ڈر سے رونا. ایک حدیث نقل کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف پر کیا نتیجہ مرتب ہوتا ہے اس کی. جو واقعات ہیں وہ ایک ہی ہیں, ایک میں ذرا مفصل ہے تو میں ایک ہی سناتا ہوں. ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ ایک آدمی تھا تم سے پہلے, اور اپنے برے عملوں کی وجہ سے اپنے برے عملوں پر بدگمان تھا, یعنی برے عمل برے ہونے کی وجہ سے اس کو بدگمان یہ تھا کہ اس برے عمل کے نتیجے میں مجھے بھگتنا پڑے گا. اور اللہ نے اس کو مال بھی بہت دیا تھا اور اولاد بھی بہت دی تھی, اولاد بھی اس کے پاس کافی تھی, مال والا بھی تھا. فلما حضر, جب اس کی موت کا وقت آیا, تو قال لبنیہ, اپنے بچوں سے اس نے کہا, سب بچوں کو بلا کے, کہ ایا ابن کنت لکم, میں تمہارے لیے کیسا باپ ہوں, میں تمہارے لیے کس طرح کا باپ رہا ہوں. قالوا خیر ابن, انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے بہترین باپ تھے, یعنی بھائی سے باپ ہونے کی آپ نے ہمارے ساتھ کوئی کمی نہیں کی. فانہ لم یبتئر عند اللہ خیرا, اس لیے کہ اس نے کوئی خیر ان سے بچا کے نہیں رکھا, لوگوں سے اپنی اولاد سے اس نے مال کو روک کے نہیں رکھا تھا, بے دھڑک اپنی اولاد سے مال خرچ کرتا رہا تھا. وَإِن يَقْدَمْ عَلَى اللَّهِ يُعَذِّبْهُ, اور اس نے یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس نے کوئی مال بھیجا نہیں, یہاں سے سارا لٹا دیا اولاد سے, اور ذخیرہ آخرت نہیں بنایا, صدقہ کرتا, خیرات کرتا, لوگوں پر خرچ کرتا, کچھ پیسہ اپنا جمع تھا اللہ کے پاس, اللہ کے پاس کچھ اس نے جمایا نہیں. تو اس نے کہا کہ میں بہترین باپ تو ہوں, لیکن مال میں سے جو اللہ نے مجھے دیا تھا میں کچھ کر نہیں سکا. وہیں یکدم علی اللہ, اور اگر وہ اللہ کے سامنے جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو عذاب دے گا. یہ اس نے کہا, یہ اسی کا بیان ہے. اس نے کہا کہ بات یہ ہے کہ میں اللہ کے پاس کچھ بھیج نہیں سکا ہوں, نہ عمل میرے پاس, نہ مال سے کچھ, نہ جان سے کچھ, اس میں کمی کوتاہی کی میں نے, اور اگر میں اللہ کے پاس اب جاؤں گا تو میرے لیے عذاب ہے, سزا ہوگی, مجھے اندیشہ ہے. فانظروا, تو تم ذرا میری بات سنو, دیکھو ایک بات, فاذا مت, تو جب میں مر جاؤں, تو فحرقونی, مجھے جلا دو, جب میں مر جاؤں تو مجھے جلا دینا, یہاں تک کہ جب میں کوئلہ ہو جاؤں, حتی اذا صرت فحما, جب میں کوئلہ ہو جاؤں جل کے, فسحقونی, تو اس کو پیس دینا, اس کا بالکل برا کر دینا, اس کی خاک بنا دینا, پھر جب خوب ہوا چل رہی ہو تو پھر مجھے سمندر میں چھوڑ دینا,
उस हवा उस राख को समंदर पे ले जाके छिड़क देना ताकि उसके जर्रात पूरे तेज हवा की वजह से फैल जाएं और पानी में इधर उधर हो जाएं, रल मल जाएं, मतलब इतने फिनिश हो जाएं कि मेरा कोई वजूद ही न रहे। वाखा मवासीक हमारा अदाले का ये वादा उसने अपनी औलाद से लिया, कहा कि देखो मैं अच्छा बाप हूँ तुम्हारा, मैंने तुम्हारे साथ कोई कमी नहीं की, आज अगर मैं एक बात तुम्हें बोल रहा हूँ तो तुम्हारा फर्ज बनता है कि तुम उसको मानो। वरबी फालो, और उसने अल्लाह तबारक व तआला की कसम खिला के उनसे वादे लिए, या खुदा की कसम खा के बोलो कि तुम मेरे साथ ऐसे ही करोगे। तो सब अल्लाह सब बेटों ने ऐसे ही किया, जब बाप मर गया तो वसीयत थी, हालांकि वो मुसलमान था, उसको जलाया और जलाने के बाद में उसका जब कोयला बन गया तो उसको पीस दिया और समंदर पे ले गए, जब खूब तेज हवा चल रही थी तो हवा में उसको उड़ा दिया, तो उसके जर्रात पूरे निकल गए। फ़क़ाल अल्लाहु कुन, अल्लाह ने फरमाया कि अगर, वो तो एक सेकंड में सारा सिमट गया, जिधर जिधर उसके जर्रात फैले हुए थे अल्लाह ने सब कुछ जमा कर लिया। फैदा रजुल क़ायमुन, और उसको एक खड़ा हुआ आदमी बना दिया। सुम्मा क़ाला अय अब्दी, फिर फरमाया अल्लाह ने कि मेरे बंदे, मा हमलका अला मा फ़अलता, जो कुछ तूने किया है क्यों किया है, ऐसा क्यों किया तूने, ये हरकत क्यों की तूने। क़ाला मख़ाफ़तका, उसने कहा कि आपके डर से किया, मुझे डर था कि अगर मैं पकड़ा गया आपके पास तो पिटाई होगी, तो मैं अपने बस में जो हो सकता था वो यही किया कि अपने को जलवा के उसके अज्जा जो है कुटवा के उसको पानी में बिखरवा दिया हवा से, तो मैं अपने तौर पर ये सोचा कि बचने की मेरे लिए बजा है यही सबीर है, अगर मैं पकड़ा गया तो मैं पिटाई हूँ, बस आपके डर से मैंने ऐसा नहीं किया, ऐसा किया है। फमा तलाफा हु अन रहिमहुल्लाह, अल्लाह ने उसकी तलाफी ये की कि उसके ऊपर रहम फरमा दिया, माफ़ कर दिया, जाओ चुके बख्श दिया, क्योंकि उसके दिल में खौफ था तो इस खौफ की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने उसको बख्श दिया, ये बताना है, बख्श जाहिल था। तो अल्लाह तबारक व तआला बंदों के साथ उनकी अक्ल के एतबार से मामला करते हैं, यहाँ उसकी जहालत ये थी कि वो यहाँ पर ये समझा कि शायद मैं ऐसा करूँगा तो अब काबू में नहीं आऊँगा, या उसने सोचा कि काबू में आना नहीं आना अलग बात है, मेरे बस में तो इतना है, और ये भी हो सकता है कि काबू में आने का तो उसको गुमान था लेकिन उसने अपनी फनाइयत में ऐसा किया हो कि अपने आप को मिटाने के वास्ते जो तदबीर हो सकती थी वो कर डाला, उसको फिर भी ये यकीन हो कि अल्लाह तबारक व तआला जो है वो अगर चाहे तो मुझे जमा कर सकता है लेकिन मैं अब उससे बचने के लिए क्या कर सकता हूँ, यही तदबीर मैं कर सकता हूँ। तो ईमान तो था उसके पास, या ये कि उसके पास कामिल ईमान नहीं था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उसको माफ़ कर दिया, क्योंकि वो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत में नहीं है समझ रहा था जमा करना, या है समझ रहा था, इससे बहस नहीं है। यहाँ ज़ाहरी तौर पर यह अंदाजा होता है कि गुमान उसको यह था कि शायद अल्लाह अब मुझे नहीं पकड़ेगा, बकरी है कि पकड़ सकता था, फिर भी ये हो सकता है उसके अकीदे में हो, तो ईमान तो उससे गया नहीं था, या अगर उसका गुमान ऐसे ही था तो अल्लाह ताला के पास वो माजूर था, क्योंकि उसकी फहम उतनी थी, उसकी अकल उतनी थी, वो उतना ही समझ सकता था, इसलिए ये नहीं कहा जाएगा कि उसका अकीदा ख़राब था अल्लाह ताला के बारे में, अल्लाह की सिफात के बारे में, सिर्फ ये है कि उसको अपने अल्लाह ताला के अज़ाब से डरने और बचने के वास्ते कोई और शक्ल समझ में नहीं आई, तो उसने कहा बस ये करो मेरे साथ, अल्लाह के बारे में फरमाया कि ठीक है जाओ माफ़ कर दिया, अपने को सजा दे लेना काफ़ी हो गया, और तवाज़ो जो है ना वो काफ़ी हो गई। और उलमा ने फरमाया कि एक बात यह है कि जब उसने ऐसा किया तो उसको अपने बदामलियों पर बे इंतहा नदामत और शर्मिंदगी थी, और यही तौबा है, उसको अपने गुनाहों पर नदामत थी, शर्मिंदगी थी कि मैंने बहुत बुरा किया, नहीं करना चाहिए था मुझे, इसी के नाम तौबा है। तो तौबा मुतहक्किक हो गई थी और डर उसको लगा हुआ था, तो इस खौफ की सिफत से अल्लाह पाक ने उस पर रहम फरमा दिया। باب الانتهاء عن المعاصي حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابو سامه عن بريد بن عبد الله بن ابي برده عن ابي برده عن ابي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلي ومثل ما بعثني الله كمثل رجل اتى قوما فقال رايت الجيش بعيني واني انا النذير العريان فالنجا النجا فاطاعه طائفه فادلجوا على مهلهم فنجوا وكذبته طائفه فصبحهم الجيش فاجتاحهم وحدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد عن عبد الرحمن انه حدثه انه سمع ابا هريره
رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما مثلي ومثل الناس كمثل رجل استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله جعل الفراش وهذه الدواب التي تقع في النار يقعن فيها فجعل الرجل يزاعهن ويغلبنه فيقتحمن فيها فأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تقحمون فيها. وحدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر قال سمعت عبد الله بن عامر يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. گناہوں سے بچنے کا بیان. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری مثال اور اس چیز کی مثال جس کو دے کر اللہ نے مجھے بھیجا ہے، جو علم وحی کا، جو نور، جو ہدایت اور جو پاکیزہ راستہ، جو زندگی گزارنے کا طریقہ، جو کرنے کے کام، جو نہیں کرنے کے کام کی تفصیلات دے کر حضور کو اللہ نے بھیجا ہے، اس کی مثال، میری مثال اور اس چیز کی مثال جس کو دے کر مجھے اللہ نے بھیجا ہے اس آدمی کی طرح ہے جو ایک قوم کے پاس آئے. ایک آدمی ایک قوم کے پاس آیا، فقال رأیت الجیش بعینی، کہنے لگا کہ میں نے لشکر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ایک بستی والوں کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ ایک لشکر آ رہا ہے اور میں نے اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھا ہے، مطلب سنی سنائی نہیں ہے، فرضی نہیں ہے، اندیشے کی نہیں ہے، بلکہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے. وَإِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْعُرْيَانُ، اور میں بالکل کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں. النذیر العریان کا مطلب ہوتا ہے جب آدمی بالکل ہی سنسیئر اور بہت ہی لوگوں کو ایمرجنسی میں ڈالنے کے واسطے کوئی اطلاع دینا چاہتا تو کپڑے اتار کے پہاڑ پہ کھڑے ہو کے کپڑے ہلا دیا کرتا تھا کہ اب اتنا ٹائم نہیں ہے کہ تم کپڑے بھی سمیٹ سکو. اس کو نذیر عریان کہتے ہیں. تو کہا کہ میں بالکل کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں، اس آدمی نے کہا. فن نجا ان نجا، لہذا بچاؤ کرو، لہذا بچاؤ کرو اپنا کچھ. ایک آدمی اپنی قوم کی بستی پہ آیا اور اس نے کہا کہ میں نے لشکر دیکھ لیا ہے اور اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے اور ٹائم بالکل نہیں ہے اس وقت، اور اپنا بچاؤ کرو. فأطاعه طائفة، تو گاؤں والوں میں سے ایک جماعت نے اطاعت کی، اس کی بات مان لیا کہ بھائی اپنی جب آنکھوں سے دیکھ رہا ہے اور قابل تصدیق آدمی ہے، یعنی جھوٹ نہیں بولتا، بھروسے کا ہے. تو فأدلجوا على محلهم، تو راتوں رات وہ نکل گئے. جیسے ان کو رات میں پتہ چلا وہ رات اپنے گھر سے نکل گئے. ادراج کہتے ہیں رات کے پہلے حصے میں چلے جانے کو، اندھیرے میں ہی نکل جانے کو اپنے بچاؤ کے لیے. فنجوں، وہ نجات پا گئے. وہ کذبت وہ طائفہ، اور ایک جماعت نے جھٹلا دیا. وہ بولتا رہتا ہے اس میں کیا ہے، دیکھا جائے گا، جو ہوتا ہے دیکھا جائے گا، کیا کریں. پھر اس قسم کے تبصرے کر کے خاموش ہو گئے. فصبحهم الجيش، صبح صبح لشکر پہنچ گیا اس بستی پر. فجتاہم، اور جل سے اکھڑ لیا ان کو، سب لوٹ لیا، مال بھی گیا، عزت بھی گئی، بچے بھی گئے. کیونکہ اس زمانے میں جب لشکر آتا تھا کسی بستی پر تو جتنے بچے ملتے تھے ان کو غلام بنا لیتے تھے، جتنے عورتیں ملتے تھے ان کو باندیاں بنا لیتے تھے، اور اگر وہ آدمی وہ غلام بن گیا تو بن جائے، نہیں تو اس کو بجان سے مار دیتے تھے، اور مال پورا مال غنیمت ہوتا تھا. ایون کپڑے اپڑے بھی سب اتار لیے جاتے تھے. بعد میں جس کے حصے میں جو غلام باندھی دیتے تھے وہ اپنے حساب سے کپڑے پہنا لینا، لیکن جب پکڑتے تھے تو کپڑے اپڑے سب اتار لیتے تھے. ایسے عجیب و غریب صورت حال تھی. تو جب جس گروپ نے جھٹلایا اس گروپ پر صبح صبح لشکر پہنچا اور اس نے ان کو جڑ سے لے لیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر اپنی تشبیہ میں اپنے آپ کو اس شخص سے مشابہ قرار دے رہے ہیں، اور جو تعلیم آپ لے کر آئے ہیں وہ اس خبر سے مشابہ قرار دے رہے ہیں جس میں دشمن کی اطلاع دی گئی، جس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے کے بعد آنے والے جو حالات ہیں ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور معاصی کی جو سزا ہے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور جہنم کو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. یہاں پر تشریح اس بات میں ہے. آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر یہ کام تم نہیں کرو گے جو میں کہہ رہا ہوں اور ان کاموں سے نہیں بچو گے جن سے میں روک رہا ہوں، تو یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے لشکر ہے جو تمہاری طرف آئے جا رہا ہے، تو میں نے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اب کچھ لوگوں نے اس پر یقین کیا اور اس پر عمل کیا، تو اس کے مطابق انہوں نے عمل کر لیا تو پھر وہ بچ گئے،
और कुछ लोगों ने उसको ईजी लिया, तवज्जो नहीं दी, वो रह गए अपनी हालत के ऊपर, उन्होंने इताअत नहीं की, बात मानी नहीं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तालीम है उस तालीम पर अमल नहीं किया उस जमात में, तो फिर दुश्मन उस पर पहुंच गया और उसने उनको जड़ से ले लिया। आपके फरमाने का मंशा यह है कि अगर मेरी बात पर अमल नहीं करोगे तो नहीं बच सकोगे। दूसरी मिसाल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी मिसाल और लोगों की मिसाल, एक वहां आपने अपनी मिसाल और उस तालीम की मिसाल जिसको आप लेकर आए उसकी तशबीह दी थी, उसको एक समझाया मिसाल से, और यहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मिसाल और लोगों की मिसाल जिनके पास आप आए हैं उसको बयान फरमा रहे। एक आदमी ने आग जलाई, जब आग उसके अतराफ रोशन हो, आग का अतराफ का हिस्सा पूरा रोशन हो गया, तो पतंगे और छोटे मोटे कीड़े जो आग में गिरा करते हैं वो उसमें आके गिरने लगे। शमा जो है जब जलती है तो परवाह नहीं, क्या आग आके गिरते हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि वो आके क्या उसको आके लगेंगे तो क्या होगा, ढक से आके लगते हैं और भुन जाते हैं एकदम, ढक से आके लगते हैं भुन जाते हैं एकदम। तो वो उनको फराश कहते हैं, फराश, तो ये फराश जो है ना ये आकर उसमें गिरने लग गए। तो वो जो आदमी था जिसने आग जलाई थी वो उनको हटाने लगा, इसको इधर से भगा रहा, उसको इधर से भगा रहा, उसको खुश कर रहा, इसको खुश कर रहा, फयक तहिम ना फीहा, वो उस पर गालिब आ जा रहे हैं, इधर से हटाए तक इधर से आ जा रहे हैं, इधर से हटाए तक इधर से आ जा रहे हैं, ऊपर से हटाए तो नीचे से आ जा रहे हैं, और तो पतंगे होते हैं। हुजूर साहब ने फरमाया कि मेरी मिसाल और लोगों की मिसाल ऐसी है, फाना आखुज़ बिहुज्जतिकुम अन्नार, मैं तुम्हारी कोक पकड़कर, कमर के हिस्से को जब पकड़ पीछे से आदमी पकड़ लेता है आदमी की कमर को तो उसको हुज्जत कहते हैं, मैं तुम्हारी कमर पकड़कर आग से तुम्हें खींचता हूँ, वांतुम तक हमू न पीहा, और तुम मुझ पर गालिब आकर उसमें झोंक जाते हो। जैसे कोई जिद में बच्चा आ जाता है, बड़ा आ जाता है, तो एक आदमी उसको खींच रहा है तो दूसरा छोड़ा छोड़ा के निकल जाता है, छोड़ा छोड़ा के निकल जाता है, तो तक हमून उसको कहते हैं, वांतुम तक हमू न पीहा, और तुम ये है कि उसमें गिरे जाते हो। इस मिसाल में भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात इरशाद फरमाई कि रोशन करना मेरा काम था, सही है गलत को बता देना, जन्नत और जहन्नम की तफसीलात ये बता दें। अब बावजूद जहन्नम मालूम हो जाने के फिर लोग उसमें गिरे जा रहे हैं और मैं लोगों को उससे हटाया जा रहा हूँ, तो मेरे बस में जितना है मैं उनकी कमरे पकड़ के खींच रहा हूँ, और हुजूर का कमर पकड़ के खींचने से मुराद तालीम के जरिए से रोकना है, बातों के बशारत और नजारत के जरिए से, डराने के जरिए से रोकना है कि देखो ये नहीं करना है, ये बुरा है, ये बुरा है, ये बुरा है। तो जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मान लिया उसको उसने गोया उसको गोया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पकड़ लिया, वो हुजूर की पकड़ में आ गया, और जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं माना तो वो हुजूर की पकड़ में नहीं आया, लिहाजा उसके ऊपर वो जहन्नम में गिरे जा रहा है। इस हदीस में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बताई है कि जो मेरी इताअत नहीं करेगा वो अल्लाह के अज़ाब से नहीं बचेगा, मैं आया ही हूँ इसलिए ताकि तुम्हें बचाऊं, अब अगर तुम मेरी नहीं मानते तो फिर तुम्हारे बचने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तीसरी रिवायत में ये मजमून बयान फरमा रहे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सही मुसलमान वो है, कामिल मुसलमान, कि जिसकी जुबान से और जिसके हाथों से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। इस्लाम में सलामती है, बल्कि लफ्ज इस्लाम बना ही सलामती से है, सलामती के माने हिफाजत के, महफूज होने के हैं। तो ये इस्लाम का कमाल यह है कि न उसकी जुबान से किसी को तकलीफ पहुंचे, न उसके हाथ से किसी को तकलीफ पहुंचे। वल मुहाजिर मन हजरा माना अल्लाह अनु, और कामिल मुहाजिर वो है जो हिजरत करने वाला है, वो है जो हिजरत कर जाए उन कामों से जिनको अल्लाह ने मना फरमाया है। ये हिजरत हकीकी कहलाती है, हिजरत हकीकी ये है कि जो काम नहीं करने का है उसको आदमी ने नहीं किया वो मुहाजिर है, और अल मुहाजिर में अल इस्लाम जो है वो कामिल होने को माना को बताने के लिए आता है, मुहाजिर हकीकी तो वो है। एक आदमी ने फिजिकली हिजरत की लेकिन अल्लाह की नाफरमानी से नहीं बचा तो वो कामिल मुहाजिर नहीं, लेकिन एक आदमी को हिजरत का मौका नहीं मिला लेकिन वो गुनाहों से बच गया वो कामिल मुहाजिर है। तो हिजरत हकीकी असल ये है कि वो चीज छोड़ दो, हिजरत में क्या होता है, हिजरत के असल माने छोड़ने के हैं, हिजरत माने छोड़ना। तो जिन पर जिस जमाने में हिजरत फर्ज हुई थी उसमें वतन को छोड़ देना, माल को छोड़ देना, अकरबा को छोड़ देना, छोड़ के चले जाना दारुल इस्लाम को चले जाना, ये था उसूल। तो हुजूर ने फरमाया कि जगह को छोड़ देने से, इलाके को छोड़ देने से तो है हिजरत, वो भी एक हिजरत है, वो फर्ज थी इब्तिदा इस्लाम में,
لیکن اصل ہجرت یہ ہے کہ جس کام کو چھوڑنا ہے وہ چھوڑ دو، جس برائی کو چھوڑنا ہے وہ چھوڑ دو، جس عمل کو چھوڑنا ہے وہ چھوڑ دو. والمہاجر من ہجر ما نہ اللہ عنہ، اور مہاجر حقیقی وہ ہے جو چھوڑ دے ان کاموں کو جن سے اللہ نے، جو ہجرت کر جائے ان کاموں سے جن سے اللہ نے منع فرمایا ہے. تو یہ بھی امتحان المعاصی، معاصی سے بچنے کے اوپر حدیث ہے، اسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو نقل فرمایا یہاں پر. باب قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم لو تعلمون ما اعلم ولا ضحکتم قلیلا ولا بکیتم کثیرا. حضور نے فرمایا کہ اگر تم جان لو اس بات کو جو میں جانتا ہوں، مجھے جس بات کا علم ہے بعد ما بعد الموت کا، اگر تمہارے علم میں آئے تو پھر تم بہت تھوڑا ہنسو گے اور بہت زیادہ رو گے. ہنسنے کے لیے ٹائم کم ملے گا تم کو اور رونے کے لیے ٹائم زیادہ ملے گا. مطلب آپ نے اس سے بھی ڈرایا ہے، یہی بتایا ہے کہ چونکہ ما بعد الموت جو حالات ہیں وہ بہت عجیب و غریب ہیں، وہ آدمی کے اعمال کے اعتبار سے بدلاؤ وہاں پہ ہونے والا ہے، لہذا آدمی اس سے خوف کرتا رہے، اسے ڈرتا رہے اور ڈر کے اپنے آپ کو گناہوں سے روکے. حجبت النار بالشہوات. حدثنا اسماعیل قال حدثنا مالک عن ابی زناد عن الاعرج عن ابی ہریرہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال حجبت النار بالشہوات وحجبت الجنۃ بالمکاره. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آگ کو ڈھانک دیا گیا ہے شہوتوں کے ذریعے سے، جہنم کو چھپا دیا گیا ہے شہوتوں کے ذریعے. جہنم کھلتی جب ہے جب شہوت پر آدمی جاتا ہے، خواہشات. وحجبت الجنۃ بالمکاره، اور جنت کو ڈھانک دیا گیا ہے مکاره سے، ناگواریوں کے ذریعے سے. جنت کے اوپر کا جو کور ہے وہ ناگواریاں ہیں اور جہنم کے اوپر کا جو کور ہے وہ خواہشات ہیں، شہوات ہیں. مطلب جب تک آدمی ان کا تخطف نہیں کرے گا، ان کے اوپر کو نہیں گزرے گا تو وہ چیز نہیں آئے گی. تو اب اگر ایک آدمی شہوتوں میں پڑتا ہے تو اس کور کے ہٹنے کے بعد جو چیز آنے والی ہے وہ جہنم. اور اگر آدمی اللہ کی اطاعت میں ناگواریوں کو برداشت کرے گا تو اس ناگواری کے برداشت کے بعد جو چیز سامنے آنے والی ہے وہ جنت ہے. اور حدیث شریف کا مفہوم یہ ہے کہ جہنم سے اگر بچنا ہے تو شہوات پر کنٹرول کرو، اور جنت کو اگر حاصل کرنا ہے تو ناگواریوں کی پرواہ مت کرو. اگر جنت چاہتے ہو تو جو مشقت پیش آتی ہے، جو تکلیف پیش آتی ہے، جو ناگواری پیش آتی ہے، دین پر چلنے میں بڑی ناگواری ہے. دین پر چلنے میں نمازوں کو پابندی سے پڑھنا کوئی آسان کام نہیں، روزے رکھنا ہر وقت میں ہر موسم میں کوئی آسان کام نہیں، سال کو سال برابر زکات دینا کوئی آسان کام نہیں، حج کرنا کوئی آسان کام نہیں، ناگواریوں سے بھرا ہوا ہے. حلال کمانا حرام سے بچنا، حلال کھانا حرام سے بچنا، ناجائز چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا، گناہوں سے اپنے کو بچانا، ساری چیزوں کے اندر ناگواری ہے. کیونکہ گناہ کرتے ہیں تو مزہ آتا ہے، گناہ سے بچنا ہے تو ناگواری ہے. تو حضور یہ فرما رہے ہیں آپ کے فرمانے کا منشا یہ ہے، مفہوم یہ ہے کہ جنت کو اگر حاصل کرنا چاہتے ہو تو ناگواری کی پرواہ مت کرو اور ناگواریوں کو برداشت کرو. الجنت اقرب الى احدکم من شراک نالہ والنار مثل ذلک. یہ باب اس حدیث شریف کے بیان میں ہے کہ جنت تم میں سے کسی کے زیادہ قریب ہے اپنے جوتے کے تسمے سے، اور جہنم تم میں سے زیادہ قریب ہے اپنے جوتے کے تسمے سے. تم سے تمہارا جوتا اور جوتے کا جو چٹکنی ہوتی ہے وہ آج کل تو کھینچنے کا لگانے کا آتا ہے نا، اسی کو تسمہ کہتے ہیں، شراک کہتے ہیں، جس سے باندھا جاتا ہے جوتے کو. پہلے ڈوریاں آتی تھیں، اب ڈوریوں کا سسٹم ختم ہو گیا تو اب جو ہے ایسی کوئی چیز آ جاتی ہے جس سے فوراً وہ چپک جاتا ہے کہ جو باندھنے کی زحمت نہیں ہوتی. تو وہ کتنی دور ہے آدمی سے؟ آدمی کے پیروں میں تو ہے ہی، وہ یوں ہاتھ لگایا اور وہاں تک اس کا ہاتھ پہنچ گیا. تو حضور نے فرمایا کہ جنت تمہارے اپنے جوتے کے تسمے سے زیادہ قریب ہے تمہارے، اور جہنم بھی تمہارے جوتے کے تسمے سے زیادہ قریب ہے. تم دیکھ لو کہ اتنی قریب والی چیز میں سے تم کس کو لے لیتے. عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الجنت اقرب الى احدکم من شراک نالہ والنار مثل ذلک. جنت تم میں سے قریب ہے تمہارے نال کے یعنی جوتوں کے تسمے سے بھی، اور جہنم بھی اسی طرح قریب ہے. کیا مطلب ہے اس حدیث شریف کا؟
इस हदीस शरीफ का मतलब ये है कि जन्नत में पहुंचाने वाले जो काम हैं वो बाज मरतबा बिल्कुल मामूली बिल्कुल आसान होते हैं। जन्नत में ले जाने वाला काम है बहुत मामूली होता है, बहुत जन्नत में चले जाता है, और जहन्नम में ले जाने वाला काम जो है वो बहुत मामूली बहुत आसान होता है, जहन्नम में चला जाता है। जन्नत बहुत दूर नहीं है और जहन्नम भी बहुत दूर नहीं है, मतलब थोड़े से अमल में भी जन्नत मिल जाती बाद मरतबा, थोड़े से अमल में भी जहन्नम में चला जाता आदमी। तो किसी थोड़े से अमल में आदमी को बेखौफ नहीं होना चाहिए और किसी थोड़े से अमल को आदमी थोड़ा नहीं समझना चाहिए। हो सकता है कि जिस थोड़े अमल को वो थोड़ा समझ रहा अल्लाह पाक उसी पर उसको जन्नत दे दे, और ये भी मुमकिन है कि जिस थोड़े अमल को वो थोड़ा समझ के बुराई में थोड़ा समझ रहा हो सकता है उसी पर उसकी पकड़ हो जाए, क्योंकि जन्नत तो बिल्कुल आदमी के तस्मे से ज्यादा करीब है, जूते का तस्मा जितना करीब है जन्नत भी उतनी करीब है। आगे इस हदीस शरीफ की मजीद वजाहत आएगी, इसमें ये बताया गया है कि अमाल में किसी अमल को मामूली मत समझो। अब देखने के एतबार से वो अमल ऐसा कोई खास नहीं था, उसने कहा कि मरने के बाद में जलाओ काटो कुछ भी करो, लेकिन उसको एक था कि भाई उसके अंदर एक फनाइयत थी, तवाज़ो का गलबा था, फनाइयत का गलबा था, और अपने से शर्मिंदगी थी, अपने जात से उसको नफरत थी। उसने सोचा बस मुझे जला के पीस के जो है ना मुझे उड़ा दो, अल्लाह तबारक व तआला उसी पर जन्नत दे दिया है कि जिंदगी भर इधर उधर ही दौड़ता रहा। मशहूर यह है कि नब्बाश था जिसने ये वसीयत की थी, मतलब ये है कि मुर्दों के कफन निकाल लिया करता था, छुरा लिया करता था, उसके पैसे भी बहुत बना लिए थे उसने। मुर्दे के कफन पे काफी पैसे होते हैं, यहाँ पे तो मुर्दे का डब्बा काफी महंगा है, खासा महंगा होता है। तो दूसरे बदअमलियां तो करता ही करता था, एक ये भी हरकत करता था। तो उसने सोचा कि वो जाहिर है कि वैसे किसी का माल लेना इतना बुरा है, लेकिन मुर्दा तो बेचारा कुछ कर नहीं सकता अपना, उसका माल खींच लेना कितनी बुरी है बेहुदा हरकत है। मैं उसका अंदाजा यही था कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे पकड़ लिया ना तो बस सब पिटाई होगी, बेहुदा ये कर रहा है। है वो बेहुदा हरकत और बेइकरामी है, वरना असल मुर्दा मालिक नहीं होता उस चीज का। मुर्दा किसी चीज का मालिक नहीं है तो कफन का भी मालिक नहीं है करीब। तो इसी वजह से बहुत से लोगों के जहन में ये बात आती है कि ये तो हलाल होना ही चाहिए, क्योंकि ये तो इसकी तो है नहीं। छोटे अमल होते हैं बाद मरतबा बड़ा सवाब है, बाद मरतबा तस्वीर नहीं पड़ी जाती, जिक्र नहीं किया जाता, तस्वीर नहीं पड़ी जाती, और मौल भी बड़े होशियार होते हैं। तस्मा रजी अल्लाह तआला एक मरतबा फजर की नमाज के बाद तस्वीर पढ़ते ही बैठे थे, फजर की नमाज उन्होंने पढ़ी, हज़रत उम्मे सलमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा ताहिरा, हज़रत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला ने फजर की नमाज पढ़ी उन्होंने और तस्बीह पढ़ते हुए बैठे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहा के वक़्त आए मस्जिद से, तकरीबन 10-11 बजे आए, तो उस वक्त तक वो बैठी हुई थी और वो तस्बीह में मशगूल थी, काम तो कुछ था नहीं, नाश्तों का सिस्टम नहीं था, रिवाज नहीं था कि ये करना है वो करना है, छोटा सा एक छोटा सा कमरा है कुटिया, उसमें क्या साफ करना है, क्या उठाना है, क्या बिछाना है, कुछ था ही नहीं। एक बिछाने का गद्दा होता था, एक उस पर लिहाफ होता था, उसको पलट दीजिए तो पूरे घर सौंप दिए जैसा होता था, कुछ काम ही नहीं था। उसके बाद खाने पकाने का भी निजाम नहीं था सबसे खास, शाम तक देखा जाएगा कभी कोई चीज खाने का मौका होगा तो खा लेंगे, दूध पीना हो दूध पी लेंगे, खजूर खाना हो खजूर खा लेंगे, बस यही खाना था, काम ही नहीं था कुछ। वहाँ इस एतबार से वो पढ़ती हुई बैठी थी, बैठी थी बैठी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 बजे के करीब आए, 10 और 11 बजे, रोहा का लफ्ज आता है कि रोहा के वक्त आए। पूछा क्या कर रही हैं, कहा तस्बीह पढ़ रही हूँ। कहा जब से मैं छोड़ के गया था जब से पढ़ रही हूँ। फरमाया कि हाँ जब से आप छोड़ के गए थे जब से पढ़ रही हैं। तो उसने फरमाया कि मेरे को 4 कलमे आते हैं, अगर वो तुम एक मरतबा पढ़ोगे, 4 मरतबा अगर पढ़ोगे तो इतनी देर तस्बीह पढ़ने से ज्यादा फायदा है उसमें। سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ سلام پڑھنے کے بعد اٹھتے اٹھتے ہو جاتے چاروں پتے، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ اگر 4 گھنٹے تک آدمی تسبیح پڑھا اس کلمے کے علاوہ دوسرے کلمے کے ذریعے سے، تو اس کو اتنا ثواب نہیں ملنے والا ہے جتنا یہ 4 مرتبہ بولنے سے ملنے والا ہے۔
उसका अपनी बरकत अलग है, उसका अपना फायदा अलग है, वो इसमें इतना फायदा है। अब अगर कोई आदमी ये जुमला चार घंटे तक पढ़े तो फिर उसका हिसाब अलग है, और जब इसका ये सवाब है तो अगर कोई आदमी दूसरा जो है ना कलमा पढ़ रहा है मिसाल के तौर पर सुबहानअल्लाह पढ़ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहा है, उतनी देर तक पढ़े तो खुद उसका अमल कितना है, सुबहानअल्लाह निसफुल मीज़ान अल्हम्दुलिल्लाह तमलऊ, सुबहानअल्लाह मीज़ान के आधे को भर देता है नामे अमल के और अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल कर देता है। अगर उसे सही मारिफत के साथ में सुबहानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ दिया तो टोल में उसके तराजू में रखने के वास्ते कोई जगह है नहीं वहां पे। हदीस है निसफुल मीज़ान अल्हम्दुलिल्लाह तमलऊ, नेकियों का पल्ला में रखने के वास्ते 10 कदम। अगर उसने बहुत सारे ढेर जमा करे होंगे तो फरिश्ते बोलेंगे कि परवरदिगार तोलना क्या है यहाँ पे, ऐसा भर एक मारे तो भर जा रहे तो सुबहानअल्लाह निसफुल मीज़ान अल्हम्दुलिल्लाह तमलऊ। और सूफिया इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि सुबहानअल्लाह क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह क्या है, अल्लाह तबारक व तआला की तमाम आयुबों से पाकी को बयान करना कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम अयूब और नकाइस से पाक है, ये सुबहानअल्लाह है। जहन के इत्तेसा के साथ, जहन के फैलाव के साथ, जितना जहन कवर कर सकता है उसको लेके सुबहानअल्लाह बोलना है। असल अल्लाह तबारक व तआला पाक है, किस चीज से पाक है, उसका शरीक होने से पाक है, उसका बेटा होने से पाक है, उसकी बीवी होने से पाक है, वो नाकिस होने से पाक है, वो मरने से पाक है, वो बीमार होने से पाक है, वो आजीज होने से पाक है, वो मुस्तर होने से पाक है। अल्लाह तबारक व तआला जो मखलूक है उस मखलूक की मोहताजगी से पाक है, वो जो मखलूक है अल्लाह तबारक व तआला उस मखलूक की खास हद और तआयुन से पाक है। अल्लाह तबारक व तआला वो मखलूक नहीं है, अल्लाह पाक है। जैसे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि सूरज पे नजर पड़े तो ये सोचो कि अल्लाह पाक है, मतलब अल्लाह सूरज नहीं है, अल्लाह तो सूरज से पाक है, सूरज अल्लाह नहीं है, अल्लाह ताला सूरज से पाक है। आसमान पे नजर पड़े तो आसमान अल्लाह नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला आसमान से पाक है, अल्लाह आसमान नहीं होता। सितारे, कवाकिब, दरिया, पहाड़, समंदर, जमीन, आसमान, कवाकिब, कहकशां, उलवी, सिफली, अनासिर अरबा, मुरक्कबात, ये सब में से कुछ भी कोई चीज अल्लाह नहीं है, अल्लाह इससे पाक है, क्योंकि अल्लाह को कोई सूरत नहीं होती। तो जितनी कायनात है उस पूरी कायनात को अपने ख्याल में लपेट के उसमें अल्लाह पाक की तस्वीर बोलने का है, अपने ख्याल से पूरी कायनात को लपेट लेना और उस पूरी कायनात की अल्लाह उस पूरी कायनात से अल्लाह को सुबहान करार देना कि अल्लाह तबारक व तआला न इनका मोहताज है अल्लाह तबारक व तआला, न ये चीजें अल्लाह है, न इनका मोहताज अल्लाह तबारक व तआला है, न अल्लाह तआला को ये आजिज कर सकते, न इनके अंदर जो नकाइस पाए जाते हैं वो अल्लाह में है। इनमें सबसे बड़ा नक्स ये है जात के एतबार से कि वो हादिस है, मतलब नहीं थे तो उनको वजूद हुआ, अल्लाह तबारक व तआला इससे पाक है, अल्लाह नहीं थे उनको वजूद मिला ऐसी बात नहीं, उनको लिमिट है, एक हद है कि इतना लंबा, इतना चौड़ा, चाहे कितना ही लंबा हो मगर इतना लंबा है तो हो गया सच्चा खत्म, अल्लाह के हिसाब से उसकी वो बात नक्स में आ गई हो, क्योंकि अल्लाह के हिसाब में ये है कि यहाँ से यहाँ तक लंबा है का मतलब उसके बाद नहीं है वाली बात अल्लाह पे आती है, फिर अल्लाह ताला उसे पाक है। तो एक सुबहान अल्लाह जो होता है वो इस सबको लपेटता है, असल में सुबहान अल्लाह के बाद में बोलता है, बोले उस तसव्वुर से, बोले उस अजमत के साथ। और अल्हम्दुलिल्लाह में फिर ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ही का कमाल है कि इनको पैदा किया, सूरज अल्लाह नहीं है लेकिन सूरज को अल्लाह ही ने पैदा किया, सूरज अल्लाह नहीं है तो सुभान अल्लाह है लेकिन सूरज को अल्लाह ने बनाया, इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह कि वाकई अल्लाह का कमाल है कि उन्होंने इसको बनाया, सूरज की रोशनी अल्लाह का कमाल है कि अल्लाह पाक ने इसको बनाया है, पानी खुद अल्लाह नहीं है लेकिन अल्लाह का कमाल है कि पानी को बनाया है, तो जिसमें कमाल है वो अल्हम्दुलिल्लाह है। अब ये पूरी कायनात को फिर अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी तरफ से लपेटता है, अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब ये है कि सब तारीफ अल्लाह, सब खूबी अल्लाह के लिए है, तो सब खूबी जब अल्लाह के लिए है तो कायनात में जो खूबी जिस शक्ल में है वो सब अल्लाह तबारक व तआला की पैदा की हुई है, पलक इसके अलावा है, इसलिए वो तमलऊ है, जो कसर रह गई वो पूरा कर देता हूं। तो अब कायनात में इसके बाद बचा क्या,
जितना आपका ख्याल है उतना तो आपको सवाब देना ही देना है। जिस तसव्वुर से आप बोले वो उस तसव्वुर के एतबार से उसका सर्कल बना। सुभान अल्लाह, जिस तसव्वुर से बोला गया, जिस ध्यान से बोला गया, जिस फिक्र से बोला गया, क्योंकि फिक्र और ध्यान का यहां दुनिया में फिजिकली कोई वजूद नहीं है, लेकिन आलम आखिरत में ये एक मुस्तकिल चीज है, इसका ध्यान, इसका वजूद है। तो जिस तसव्वुर से आपने सुभान अल्लाह कहा, उस तसव्वुर में, उस तसव्वुर के बकदर सर्कल बना सुभान अल्लाह के सवाब का, और जब अल्हम्दुलिल्लाह कहा गया तो उस तसव्वुर के बकदर सर्कल बना अल्हम्दुलिल्लाह का। तो अल्लाह तबारक व तआला को तमाम आयबों से पाक करने के बाद, अल्लाह तबारक व तआला को तमाम कमालात से मौसूब कर देने के बाद में बचा क्या? इसलिए सुभान अल्लाह निसफुल मीजान अल्हम्दुलिल्लाह तमलऊ। हमारे वालिद साहब रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह तो कोसर है, उसके बाद कोसर का मतलब ये होता है कि कंप्लीट हो जाने के बाद में एक्स्ट्रा, और वल्लाहु अकबर उससे भी आगे की चीजें। पूरी शरीयत का खुलासा ये कलमे में है बोला करते थे, कुरान और हदीस और पूरी शरीयत का खुलासा तीसरे कलमे में है, सत है ये, उसका जुज है ये इसका, ये फरमाते थे। क्योंकि जब अल्लाह तबारक व तआला पाक है और अल्लाह तबारक व तआला ही के लिए सारे कमाल आते हैं, तो फिर अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं है, अल्लाह के इबादत कोई बन ही नहीं सकता। फिर वो यूं जोड़ है असल, वो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह का। और जब अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं है तो फिर अब बड़ा कौन रहेगा? अल्लाह ही बड़े हैं, ये तरतीब है उसकी। खैर, ये बात मैं इस पर अर्ज करने लगा कि बाद मरतबा छोटी से छोटी चीज जो है वो बहुत बड़ी है नेकी के लाइन में, और छोटी से छोटी चीज बहुत बड़ी है बुराई के लाइन में। छोटी से छोटी चीज इतनी बड़ी है नेकी के लाइन में कि जन्नत तक पहुंचा देती है, और छोटी से छोटी चीज इतनी बड़ी है बुराई के लाइन में कि वो जहन्नम में डलवा देती है। इसलिए हुजूर ने फरमाया कि किसी चीज को मामूली मत समझो, ना इधर की ना उधर की। जन्नत जो है वो तुम्हारे जूते के तस्मे से ज्यादा करीब है, और जहन्नम वो भी तुम्हारे जूते के तस्मे से ज्यादा करीब है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्दक़ु बैतिन क़ालहु शायर, सबसे सच्चा शेर जो किसी शायर ने कहा है वो ये है, अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाह बातिलु, अल्लाह हर चीज जो अल्लाह के अलावा है वो बातिल है। एक मिसरा है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुराने शायरों के अशार में से इस मित्रे को नकल फरमाया करते थे। ये बड़ा उमदा शेर उसने कहा है, कलिमतु लबीद, इसका शायर, इसका नाम लबीद है जिसने ये कौल कहा है। उलमा इसके इस्लाम की तरफ भी गए हैं कि जब उसने ये बात कही है तो वो मुवाहिद था, हुज़ूर सल्लम से पहले का है, और हुज़ूर सल्लम उसके इस शेर, उसका हवाला दिया करते थे कि बड़ा प्यारा शेर उसने कहा। शेर का एक मिसरा है ये खाली है, शेर तो पूरा दूसरा है, कसीदा है उसका पूरा, उसका एक मिसरा है ये, हुज़ूर को बहुत पसंद आता था। हुज़ूर ने फरमाया कि बेहतरीन शायर, शायर ने जो बेहतरीन कोई शेर या मिसरा कहा है वो ये कहा है, अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाह बातिलु, ये हर चीज जो अल्लाह के अलावा है वो सब बातिल है, खत्म, अल्लाह कोने वाली है। यहाँ क्या जोड़ है इस बात का? यहाँ इस बात का जोड़ ये है कि जब अल्लाह के अलावा हर चीज बातिल है तो अल्लाह के अलावा की मशगूलियत जो है वो जन्नत में नहीं ले जाएगी, जहन्नम में ले जाएगी, और अल्लाह ताला की साथ जो मशगूलियत होगी वो जन्नत में ले जाएगी। शिरा के नाल के दरमियान से इमाम बुखारी ने यहाँ जो मिसरा जोड़ा है, तो यहाँ जो मिसरा किस मुनासिबत से जोड़ा है, तो उलमा ने फरमाया कि वो इस मुनासिबत से है। बाबु लियंदुर इलामन हुआ फलमिन हु वलायंदुर इलामन हुआ फौकहु, ये बात इस हदीस शरीफ के बयान में है जिससे ये मजमून निकलता है कि तुमको अगर देखना ही हो तो अपने से नीचे वालों को देखो दुनिया में, पहले तो किसी दूसरे पर नजर मत करो, लेकिन अगर नजर करना ही चाहते हो तो जो तुमसे निचली हालत पे है उसको देखो दुनियावी एतबार से, और जो तुमसे ऊपर वाली हालत में है उसको मत देखो दुनियावी एतबार से। मेरा इंद्रु इलामन हुआ कहू कहू, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इज़ा नज़र अहदुकुम इला मन फुज़्ज़िला अलैहि फिल माल वल खल्क فَلْيَنْظُرْ إِلَى مَنْ هُوَ أَسْفَلُ مِنْهُ مِمَّنْ فُضِّلَ عَلَيْهِ, जब तुम में से किसी को इस बात की तरफ देखना हो कि किसको फजीलत दी गई माल में से और मखलूकात में से, तो उसको चाहिए कि वो देखे अपने से असफल को, उनमें से जो इस पर फजीलत दिए गए हैं, अब अपने असफल को देखे। उससे होता यह है कि अपने हालत पर इत्मीनान हो जाता है और हिर्स से आदमी बच जाता है, इस वास्ते कि हिर्स की कोई हद नहीं होती। अगर अपने से ऊपर देखेंगे तो कहीं जाके किनात नहीं होगी और नाशुक्री आ जाएगी, और जब हिर्स आदमी पर गालिब होगी तो फिर दुनिया कमाने के अंदर इतना लगेगा कि न जन्नत
कमा सकता है ना जहन्नम से बच सकता है आदमी, आखिरत के वास्ते तो रहता नहीं फिर आदमी। अमाल के एतबार से आखिरत के अमाल को, आखिरत के लिए अमाल इख्तियार कर लेना और जखीरा बना लेना, ये उसी वक्त मुमकिन है जब दुनिया से आदमी को टाइम बचेगा, दुनिया की मशगूलियत से उसका जहन फारिग होगा। इस पर हुजूर ने फरमाया कि अपने से नीचे को देखो बस। किसी आदमी के पास चप्पल नहीं है तो सूफिया ने क्या फरमाया, उसको देखो जिसके पास पैर नहीं है। किसी आदमी के पास पहनने के लिए जूती नहीं है तो फिर उसको देखो जिसके पास जूती पहनने के लिए पैर नहीं है। तुम बोलोगे कि यह तो अच्छा खासा है, शेख साबी का ही मशहूर किस्सा है, उनकी जूतियां टूट गई थी तो उन्होंने सोचा कि क्या करें, तो सलातुल हाजत पढ़ना चाहिए। पहले के बुजुर्ग ऐसे ही लोग थे, छोटी चीज को भी पहले अल्लाह से बोल देते थे, फिर बाद में बाहर जाते थे कि जाके दुकान पर खरीदेंगे। तो वो मस्जिद जा रहे थे नमाज पढ़ने के लिए कि अल्लाह ने यार जूती टूट गई है, जूती का इंतजाम करो कुछ, हम तो सवाब से मांगेंगे। और उसने फरमाया कि सब अल्लाह से मांगो, जूती टूट गई तो भी मांगो, उसका तस्मा बनाना है तो भी मांग लो, नमक खत्म हो गया तो भी मांगो अल्लाह से, पहले अल्लाह से मांगो फिर दुकान पर जाके खरीदो। उसके बाद जब दुकान से खरीदोगे तो पता चलेगा कि अल्लाह ने दिए, दिमाग बनता जाएगा कि अल्लाह ने दिया है और देता अल्लाह ही है। दिमाग न बताते बनाते तो भी अल्लाह ही देता है, दिमाग बनाने से अल्लाह ही देता है, उससे ईमान इंक्रीज होता है, बढ़ता है, इससे ईमान नहीं बढ़ता। और खाम खा फिर आदमी का दिमाग दुनिया में मशगूल होता है। वजह उसकी यह है कि नमक पैदा करना भी अल्लाह का काम है, और नमक मुहैया करना भी अल्लाह का काम है, नमक के पैसे देना भी अल्लाह का काम है, फिर जाके लाने की सहूलत देना भी अल्लाह का ही है। काम होता जब भी है जब अल्लाह देते हैं, तो जो काम अल्लाह ताला कर रहे हैं पहले वो आदमी इल्म क्यों नहीं हासिल करता उसका। वो गए मस्जिद की तरफ जा रहे थे तो उधर से एक आदमी आ रहा था घुटनों के बल, वो वापस हो गए, कहने के ये मौका नहीं है अब चप्पल के लिए अल्लाह से मांगने का, ये मौका तो इस बात के शुक्राना नमाज पढ़ने का है कि आपने मुझे पैर सलामत रखे। वापस हो गए, उस वक्त उन्होंने चप्पल के लिए दुआई नहीं की, हिम्मत नहीं रही उनको। जो लोग यहाँ परेशानी के हाल में हैं, वो अगर उनको देखें कि जो यहाँ आने के लिए परेशान है, अंदाजा हो जाएगा उनको कि वो कितने मजे में है कि हम किसी तरह वहां पहुंच जाए और हम यहाँ आके परेशान है। भाई जो नहीं आया अभी आने को परेशान है उसको सोचो तो तुम देखो, तुम तो पहुंच ही गए बार। जो आदमी छोटे से अपार्टमेंट में रहता है वो इस पर नजर करे उस आदमी पर जो जिसके पास अपार्टमेंट नहीं है, और इस मुल्क में भी है ऐसे, और यहाँ के बासी हैं, यहाँ के पैदाइशी हैं, मगर फुटपाथों पे जिंदगी गुजार रहे हैं, बिल्डिंगों के नीचे अपना सोचों के टाइम गुजारते हैं, डाउनटाउन के अंदर वो नीचे का वो हिस्सा है ना जिसमें उसके अंदर अपने टाइम पास करते रहते हैं, गुजार रहे हैं जिंदगी, शेल्टरों में जाके पड़े हुए हैं, गुजार रहे हैं जिंदगी। भाई अपार्टमेंट तो है छोटा सा है, कॉकरोच अगर से भरे हुए हैं, चूहे आते हैं, सब सही है, लेकिन है तो सही अपार्टमेंट। कारपेट पुरानी हो गई तो उसको देखो कि जिसके पास कारपेट नहीं है। हुजूर ने फरमाया अपने से असफल को देखोगे तुमको अपनी हालत बेहतर ही नजर आएगी। कम पैसे मिलते हैं तो उसको देखो जिसके पास जॉब भी नहीं है, उसके कम पैसे वाले भी जॉब उसके पास नहीं है। ये तरीका आपने बयान फरमाया, इससे होता क्या है, इससे यह है कि अल्लाह पाक की नियमतों पर नजर होती है और फिर आदमी के पास फिनाहत आती है, और फिनाहत आने से आदमी अमल का वक्त पाता है और अमल का जज्बा होता है कि ये दुनिया तो गुजर जाने के लिए है। असल तो गुजर जाने के लिए ही है दुनिया, काम तो असल आखिरत का करना है, बनाना आखिरत को बनाना है, तो फिर आखिरत के बनाने के लिए जो अमाल है उनकी तरफ तबीयत चल सकती है। तो इतनी देर में कुरान पाक ही पढ़ लो, इतनी देर में तस्बीह ही पढ़ लो, इतनी देर में तिलावत ही कर लो, इतनी देर में नमाज ही पढ़ लो, चलो कोई दीन का काम कर लो, कुछ तालीम व तालम कर लो, कुछ सीखना सिखाना करो, उन लोगों को फायदा ही पहुंचाओ, अल्लाह को राजी ही करो। कुछ तो आदमी सोचता है जब फारिग होता है, इतना बिजी कर लिया कि उसको टाइम ही नहीं मिल रहा, और दिमाग पूरा उसी में आदमी का हो जाता, फना हो जाता है, ऐसा ही नहीं। तो फिर न जन्नत कमाई जाती, न जहन्नम से बचा जाता। बाबू मन हम्मा बिहसनतिन व बिसय्यतिन, जो आदमी किसी हसना और सय्या का इरादा करता है तो उसके बारे में क्या बात है। حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا زياد بن ابو عثمان قال حدثنا ابو رجاء العطاردي عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه عز وجل قال ان الله عز وجل كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك فمن هم بحسنه فلم يعملها كتبها الله له عنده حسنه كامله
فإن هم بها وعملها كتبها الله له عنده عشر حسنات إلى سبعمائة ضعف إلى أضعاف كثيرة. ومن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله له عنده حسنة كاملة. فإن هو هم بها فعملها كتبها الله له سيئة واحدة. اللہ پاک کی رحمت اور اللہ کی محبت اور اللہ کی شفقت اپنے بندوں کے ساتھ کیا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کو جاننے کے بعد آدمی کے دل میں اللہ کی طرف لپک پیدا ہونی چاہیے اور اللہ سے محبت بڑھنا چاہیے اور اللہ کے لیے نزدیک ہونے کے لیے دل میں نرمی آنی چاہیے، اللہ کے ساتھ وفاداری کا جذبہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ حمایت اور موافقت کا جذبہ، اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ کہ بھائی وہ میرے ہیں، مجھے ان کے قریب جانا چاہیے، مجھے ان سے تعلق رکھنا چاہیے، پیدا کرنا چاہیے، مجھے ان کے لیے کچھ کرنا چاہیے، وہ مجھے اتنا چاہتے ہیں، یہ ہے سر اس کے پیچھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ سے روایت کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں فیما یروی عن ربہ، ساری باتیں اللہ سے روایت کرتے ہیں لیکن جس میں صراحت ہو جاتی ہے تو اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں، جس میں اس بات کا بھی ذکر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ بات فرما رہے ہیں، خاص تعلق کا اظہار ہوتا ہے اس میں کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دی ہیں نیکیاں بھی اور برائیاں بھی، طے فرما دی ہیں، کتبہ کے معنی قدرہ، مقرر فرما دی ہیں کہ یہ نیکیاں ہیں اور یہ برائیاں ہیں. فمن ہم بحسنۃن، جو آدمی کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے فلم یہ عمل ہا اور اس پر عمل نہیں کرتا، کتبہ اللہ له عنده حسنۃ کاملۃ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایک حسنہ کامل لکھ دیتے ہیں. نیکیاں طے کر دیں کہ یہ کام نیکی کے ہیں، اس نے نیکی کا ارادہ کیا لیکن عمل نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نیکی کا ارادہ بھی نیکی ہی ہے، لہذا ایک ثواب لکھو، اس ایک عمل اس نے کر ہی لیا ہے. اور اگر آدمی ارادہ کرتا ہے نیکی کا اور عمل کرتا ہے اس پر، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو 10 نیکیاں لکھواتے ہیں، اور وہ 10 میں بھی تحدید نہیں ہے، 700 تک آگے بڑھا دیتے ہیں، اور 700 میں بھی تحدید نہیں ہے، اس سے بھی کئی گنا ہزاروں گنا بڑھا دیتے ہیں آگے. تو اگر کر لیا اس عمل کو تو پھر وہ 10 بھی ہوتے ہیں، 100 بھی ہوتے ہیں، 200 بھی ہوتے ہیں، 700 بھی ہوتے ہیں، 7000 بھی ہوتے ہیں، 7 لاکھ بھی ہو جاتے ہیں، اس سے بھی آگے ہو جاتے ہیں. اور جو آدمی ارادہ کرتا ہے کسی برائی کا اور اس پر عمل نہیں کرتا ہے، برائی کا ارادہ کیا اور اس پر عمل نہیں کیا، تو کتبہ اللہ له عنده حسنۃ کاملۃ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایک حسنہ کامل لکھتے ہیں. کیونکہ برائی سے رکنے کا عمل کیا نا، برائی کا ارادہ کیا تھا، برائی نہیں کیا، یہ بھی ایک کام. نیکی کرنے کا ارادہ کیا، وہ کام میں کاؤنٹ ہو گیا، نیکی میں کاؤنٹ. اور برائی کا ارادہ کر کے برائی نہیں کیا تو وہ کاؤنٹ ہو گیا. لیکن ملا علی بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ کے اشارے، انہوں نے فرمایا کہ ان طرح کہا لوجہ اللہ، اگر اللہ کے لیے نہیں کیا وہ، تو برائی کا ارادہ کیا لیکن اللہ کے لیے نہیں کیا، پھر چھوڑ دیا کہ یہ برائی ہے، اللہ تعالیٰ ناراض ہوں گے، نہیں کیا تو حسن کامل لکھا جاتا ہے، اور اگر مجبور ہونے کی وجہ سے نہیں کیا تو نہیں لکھا جاتا. ارادہ تو کیا لیکن مجبوری تھی. فَإِنْ حَمَّ بِهَا، اور اگر آدمی برائی کا ارادہ کرتا ہے پھر اس کو کر بھی لیتا ہے، كَتَبَهَا اللَّهُ لَهُ سَيِّئَةً وَاحِدَةً، اللہ تعالیٰ اس کو ایک برائی لکھتے ہیں. کیونکہ برائی کا ارادہ تو ان کے پاس کاؤنٹ نہیں ہے، برائی کا عمل کاؤنٹ ہے، تو اور اللہ تبارک و تعالیٰ برائی کو 10 سے ضرب نہیں دیتے ہیں، لہذا وہ ایک ہی لکھی جاتی ہے. برائی کو چھوڑنے کا ارادہ کاؤنٹ ہوتا ہے، لہذا برائی کا ارادہ کرنے کے بعد نہیں کیا تو ثواب ملتا ہے. نیکی کا ارادہ کاؤنٹ ہوتا ہے، لہٰذا نیکی کا ارادہ کرنے پر ثواب ملتا ہے. اور نیکی کا عمل اگر کسی نے کر دیا تب تو اللہ تعالیٰ بہت ہی خوش ہو جاتے ہیں، چلو اس کو دے دو، یہ دے دو، یہ دے دو، یہ دے دو، 50,000 سیما اس کو دے دیتے ہیں، کتنی مہربانی اللہ پاک. علماء نے فرمایا ہے کہ اگر 1 اور 10 کا تناسب بھی رہا تو بھی آدمی کا پلہ صحیح ہو جاتا ہے، 10 برائیاں کر کے 1 نیکی کرا تو بھی برابر ہونے والا ہے، کیونکہ 1 نیکی 10 کے برابر، 10 برائیاں 10 ہی ہیں. وہ اس کے باوجود اکثر لوگ جہنم میں جائیں گے، اور کتنی بڑی محرومی کی بات ہے. تو 1 اور 10 کا تناسب تو کہاں سے، اس سے ایک بات یہ معلوم ہوگی کہ بعض لوگ جو ہے نا وہ 10 میں سے 1 بھی نہیں رہنا بولتے ہیں، ہونا تو اتنا ہی ہونا، نہیں تو بس پھر میرا کوئی حساب ہی نہیں،
अरे भाई जितनी नेक अमल की तौफीक हो रही वो तो देखो, वो तो सोचो, उस पर तो शुक्र अदा करो। ठीक है, ये बुराइयां भी आहिस्ता आहिस्ता कम हो ही जाएंगी और छोड़ देना चाहिए, मगर ये क्या कि अगर कुछ हो गया तो बिल्कुल ही हिसाब नहीं। अब हम तो समझ रहे थे कि नेक बनेंगे लेकिन बन ही नहीं सक रहे, हम तो चले गए बेचार खाम खाओ। फिर अल्लाह तबारक व तआला नाशुक्री से नाराज होते हैं, तो अच्छा 10 कर रहा था ना, अब ये ले 20 ले, अब ये ले 30 ले, ऐसा होता है फिर उसके बाद। यहाँ एक फर्क है जो इससे पहले भी अर्ज किया गया है, एक होता है हम और एक होता है अज्म। यहाँ हम बमाना अज्म है, मतलब ये होता है कि एक है ख्याल का आना दिल में और मैलान का पैदा होना तबीयत में, किसी काम के करने का मैलान पैदा होना उसको हम कहते हैं, और किसी काम के करने का अज्म कर लेना पुख्ता, उसको अज्म कर इरादा कर लेना उसको अज्म कहते हैं। हवाजिस, खवातिर, तहदीद, हम और अज्म, ये मरातिब हैं। एक आदमी नॉर्मल हालत में है, उसका ख्याल किसी और काम में था, अचानक एक चीज आ गई, उसको हाजिस कहते हैं। बैठे बैठे दिमाग में बात आ गई, अच्छाई भी आती है बुराई भी आती है, क्योंकि दिल को अल्लाह ने कुछ ऐसा बनाया है कि उस पर बराबर तवारुद होता रहता है, किसी न किसी की आती रहती है उड़के कोई ना कोई चीज उसके ऊपर से, उनको हवाजिस कहते हैं। जब रोड साफ दिखती ना तो फिर दोबारा चक्कर लगाती है, तो उसको खवातिर कहते हैं। आया गया ऐसा होना शुरू हो जाता है, तो फिर उसके बाद में होता यह है कि आदमी पहले तो केयर नहीं करता लेकिन बाद में फौरन उसकी तरफ तवज्जो उसकी हो जाती है, तो उसमें फिर तरद्दुद होता है उसको। हदीसे नफ्स पाया, नफ्स से नफ्स बात करता है उस बारे में, और लतीफ बात होती है उसकी, बहुत बहुत तेजी से होती है, इसके बारे में क्या है क्या करना है, फौरन बात करता है नफ्स। उस बात करने के बाद में तबीयत का मैलान होता है, हाँ इसको कर लेना चाहिए। उस मैलान के बाद में तबीयत का अज्म हो जाता है कि नहीं करना ही करना है या नहीं करना है। ये पांच मरहले इसमें पाए जाते हैं, चार पांच मरहले। तो ये जो पांच मरहले हैं, इन पांच मरहलों में से जब तबीयत आपस में, जब उस चीज से नफ्स उस चीज के बारे में गुफ्तगु शुरू कर देता है अंदर से, और गुफ्तगु के बाद में मैलान हो जाता है कि हाँ ये करना चाहिए बुराई या ये नेकी नहीं करना चाहिए, तो ये जो हदीस नफ्स पाया जाता है और हम उसके बाद जो हम पाया जाता है मैलान, ये मैलान इस उम्मत से माफ है, ये मैलान इस उम्मत से माफ है। और पुख्ता इरादा अगर कर लिया एक आदमी बुराई का तो वो माफ नहीं होता है, वो बुराई है, वो अमल कल्ब है। वो जो समझने की बात है वो ये है कि जब तक दिल का अमल नहीं बनता आने वाला ख्याल, जैसे फिजिकली आदमी की आंख का अमल है, जुबान का अमल है, हाथ का अमल है, दिल का भी एक अमल है, दिल के अमल के दायरे में जब तक चीज नहीं आती उस वक्त तक उसका एतबार नहीं होता, दिल के अमल के दायरे में जब चीज आती है तो उसका एतबार होता है। तो हाजिज और खातिर और तहदीस और हम, ये चार मरहलों में दिल का अमल के दायरे में नहीं आती चीज अभी, क्योंकि तबीयत का मैलान होना अलग चीज है और दिल का उसको एक्सेप्ट कर लेना और तय कर लेना अलग चीज है। तो वहां तक जो है ना वो दिल का अमल नहीं पाया जाए, लेकिन अगर दिल में एक आदमी ने तय कर लिया कि मुझे ये काम करना ही करना है, तो बाहर उसने किया हो ना किया हो लेकिन दिल से उसने कर लिया, उसका दिल का एक काम तो वो कर चुका है ऑलरेडी, वो मुआखज़ है, वो पकड़ा जाता है। हम माफ है, अज्म माफ नहीं है, हम जो है ये माफ है और अज्म माफ नहीं है। हम में सैया भी सैया है और हम में हसना भी हसन, अज्म हसना भी हसना है, अज्म सैया भी सैया है। हम के अंदर जो है ना हसना का जो हम है उसमें सवाब मिल जाता है, जो दिल का जो मैलान है उसमें सवाब मिल जाता है, और सैया का जो हम है उसमें मुआखजा नहीं है, उसके छोड़ देने की सूरत में हंसना है। मुफस्सिरीन इसको यूं समझाते हैं शुरा, कि अगर एक आदमी के दिल, एक आदमी नमाज पढ़ रहा है
नमाज पढ़ने में किसी वजह से नमाज तोड़ देने का उसको ख्याल आ रहा है, तबीयत का मैलान भी हो जा रहा है, तबीयत का मैलान अगर हो रहा है तो उसे नमाज टूटी नहीं, लेकिन नमाज तोड़ने का इरादा कर लिया पक्का, नमाज टूट जाती है। नमाज तोड़ने के बाद सलाम देना जरूरी है क्या? नमाज तोड़ने के लिए सलाम कोई जरूरी नहीं है ना, दिल में नियत कर लिया नमाज तोड़ दिया बोले तो टूट गई, किस्सा खत्म हो गई। नमाज शुरू करने के लिए तो तहरीमा जरूरी है, लेकिन नमाज तोड़ने के लिए नियत करना जरूरी है बस। खुरूज भी सुन ही, अपने अमल से नमाज से निकल जाना, यानी अपने इरादे से नमाज से निकल जाना, अस्सलाम वालेकुम के जरिए से नमाज को मुकम्मल करना वाजिब है, वाजिबात में से है वो, फराइज में से नहीं है वो चीज। और वो तो जब है जब नमाज को मुकम्मल करे आदमी तो अस्सलाम वालेकुम के जरिए से निकलना है, लेकिन कोई बात पेश आ गई, कोई हादसा पेश आ गया, आदमी ने अपनी नमाज की नीयत तोड़ दी तो नमाज की नीयत तोड़ते नमाज उड़ जाती। तो जो नमाज की नीयत तोड़ता है आदमी वो क्या करता है, अज्म करता है खाली, अज्म करने से। एक आदमी मुसाफिर है, हम का दर्जा उसके अंदर ख्याल आने का दर्जा यह है कि मैं यहाँ पे ठहर जाऊंगे 15 दिन, ठहर जाऊंगे 15 दिन, ठहर जाऊंगे 15 दिन, ठहर जाऊंगे 15 दिन, बात मैलान भी हो रहा तबीयत का लेकिन पक्का इरादा नहीं किया तो उन्हें मुकीम नहीं बनता। लेकिन अगर उसने इरादा कर लिया कि मैं यहाँ रहूंगा 15 दिन तो फिर मुकीम हो जाता हूँ। ये थोड़ी कि 15 दिन तक फिजिकली तौर पर रहने के बाद में मुकीम शुमार होता, वैसा थोड़ी है कि उसकी नमाज जब जाके पूरी करनी पड़ेगी। शहर में जब पहुंचा वो, उसने सोचा कि मैं यहाँ 15 दिन रहूं या ना रहूं, दिल में आ रही बात जा रही, तबीयत का मैलान भी हो रहा, रह जाना चाहिए, अच्छा मजेदार है जगह है फला है वो धमका, तो भी जो है ना अभी मुसाफिर ही है वो। लेकिन अगर उसने दिल में तय कर लिया कि अब मैं यहाँ 15 दिन ठहर जाऊंगा, इसको कहते हैं अमल कल्ब, ये दिल का अमल है, ये अज्म जो है ना ये दिल का अमल है। ये दो मिसालों से आप समझ गए होंगे कि अज्म किसको बोलते हैं। चुनाचे वो आदमी मुसीफ मुसाफिर जो है ना वो मुकीम हो जाता है, समझ लेना, नमाज तोड़ने का ऐसा पक्का इरादा करने से नमाज टूट जाती है। बाबू मा यत्तखाफी मिन मुहक्करात ज़ुनूब, मुहक्करात ज़ुनूब जो है ना हकीर गुनाह जो है, मामूली जो गुनाह है उनसे बचने का बयान। अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि हुज़ूर ने फरमाया कि इन्नकुम लतअमलून अअमालन हिया अदक्कु फी अय्युनिकुम मिन अश्शअर, तुम अमल करते हो ऐसे कुछ, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं अपने शागिर्दों को कि तुम अमल करते हो कुछ ऐसे अमाल जो तुम्हारी निगाहों में बाल से ज्यादा बारीक हैं, मतलब इसको कोई केयर में नहीं आते हैं। इन कुन्ना लनउद्दुहा अला अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलमुबिकात, हम इन बातों को हुजूर के जमाने में गुनाह कबीरा की फेरिस्त में रखते थे, हलाक करने वालों में शुमार कर लेते थे इस गुनाह को भी। सहाबा गुनाह सगीरा को भी कबीरा ही समझ के चलते थे, सहाबा किराम सगाइर को भी कबायर ही समझ के चलते थे, क्योंकि जो मुहक्कर ज़ुनूब है उसका वो मामूली जो है ना नहीं है, वो जो मुहक्करात ज़ुनूब है वो मुहक्करात नहीं है वो, क्योंकि आगे भी एक रिवायत आएगी, पीछे के मज़मून से भी इसकी तायद हो जाती है कि मालूम नहीं अल्लाह तबारक व तआला किस गुनाह पर नाराज हो जाए। तो अब वो गुनाह अगर किसी बात पर नाराज हो गया अल्लाह तबारक व तआला तो वो छोटा कैसा हुआ, वो मामूली कैसा हुआ, और किसी मामूली बात पर भी नाराजगी हो जा सकती है। और ये हम अपने तौर पर भी महसूस करते हैं, बाद बताओ बड़ी बात से आपस के ताल्लुकात में उतनी नागवारी नहीं होती, इतना छोटी बात से हो जाती है, आपस में बोल लिए तुतु में कर लिए, ये हो गया वो हो गया, दोनों में अभी कुछ रहते हैं, लेकिन बाद मतलब एक छोटी बात से आदमी बुरा मान जाता, अरे मैं इतनी बात बोली थी इससे मैं इतनी बात बोला था तू बुरा क्यों मान गए, मान गए मूड वैसा था उसके बाद मान गए, हालांकि दूसरे मौके पर उससे बहुत बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं लेकिन बुरा नहीं लगता, वो उस मौके के एतबार से उस नजाकत के एतबार से वो छोटी बात बुरी लग जा सकती है। अब वो छोटी नहीं हुई, वो उसने जो अंजाम अपना जाहिर किया उस अंजाम के एतबार से हम डिस्कस कर रहे हैं कि वो छोटी है, लेकिन जिसका अंजाम ये हुआ कि बुरा लग गया तो फिर वो छोटी कहाँ हुई, वो तो बड़ी में आ गई थी। वो अल्लाह के साथ ऐसे होता मामला कि जिस चीज को बंदा बहुत मामूली समझता है बाद मतलब वो मामूली उसकी अपने इतमार में तो हो सकती है लेकिन अल्लाह के हिसाब में वो बहुत बड़ी हो जा सकती है। नाराज हो गए तो इससे बड़ी और क्या हो सकती है। और ऐसे नेकी की कोई बात है, अच्छा कोई अमल है, बहुत पसंद आ गया,
छोटा सा अमल, मामूली सा अमल पसंद आ गया तो वो बड़ी चीज हो जाती है, अदा हो जाती है, वो महबूबियत उसमें आ जाती है। शहजादे सलीम का किस्सा तो आपने सुना ही होगा, जो उनकी महबूबा थी वो बेचारी एक फकीरन थी, असल में देखा जाए भीख मांगने वाली लड़की थी वो। शहजादे सलीम को कबूतर उसका शिकार का शौक था और कबूतर उड़ाने का शौक था उनको। तो एक मरतबा दो कबूतर उन्होंने पकड़े हुए थे, खादिम उनके साथ थे, शहजादे थे, उस जमाने का शहजादा वो भी। तो उसको कुछ जरूरत पेश आ गई अचानक, तो वो बच्चे के हाथ में थमा दिया दो कबूतर। ये बोला कि तुम इसको पकड़ो, मैं अभी आता हूं। आने तक एक कबूतर उड़ गया था। जब वो आया तो उसको कबूतरों का बड़ा शगफ था। उसने कहा वो कबूतर कहां गया? तो कहने वो उड़ गया। कहने वो कैसा उड़ा? उसने कहा ऐसा उड़ा। वो दूसरा भी उसने छोड़ दिया। वो बताया, वो भोलेपन में उसने दूसरा उड़ा के बता दिया, वो भी गया। अब वो इतनी बेसाख्तगी थी उसमें कि उसके मोहब्बत हो गई शहजादे सलीम को। उधर कबूतर उड़ा, इधर उनका दिल उड़ा। अब ये जो कबूतर उड़ा तो कोई बड़ी चीज नहीं है ना, कबूतर उड़ा देना शहजादे के वास्ते, जो बादशाह मुल्कों का बादशाह है और इलाकों का बादशाह है, पैसों की कमी नहीं, कबूतर कितने में आता, एक कबूतर की क्या कीमत है। लेकिन उसके साथ ये जो मामला हुआ, अब वो सगीरा है या वो कबीरा है, वो छोटा अमल है या बड़ा अमल है, वो बहुत बड़ा अमल बन गया। उस पसंदीदगी के एतबार से वो इतना बड़ा अमल बन गया कि वो मलका बन गई, मुल्क की जो है ममालिका बन गई। ऐसा होता है सर, मुहक्करात जुनूब हो या मुहक्करात हसनात हो, क्योंकि मुहक्कर का लफ्ज हसनात के लिए बोला ही नहीं जाता, क्योंकि कोई हसना हकीर है ही नहीं। जुनूब तो सारे हकीर है ही नहीं, उसमें जो मामूली होते हैं उनको भी मामूली नहीं समझा जा सकता है। ये फरमाया, हजरत अरब फरमाते हैं कि तुम तो अपने अमाल में से कुछ अमल ऐसे करते हो कि जो तुम्हारी निगाहों में तो बाल से भी कम बारीक है, बाल से भी ज्यादा बारीक है, कोई अहमियत ही नहीं है तुम्हारे पास। और हमारे नजदीक हुजूर के जमाने में वो चीज हलाक करने वाली में शुमार होती थी। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। खुलासा यही है कि जितने अमाल की तौफीक हो जाए गनीमत है, और जितने गुनाहों से बचना मुमकिन हो जाए वो गनीमत है। तो छोटे से छोटे अमल का मौका मिलता रहा हो आदमी, तो ये ना समझे कि ये करके क्या करूँ, वो करके करने में चलो ये भी कर लो, चलो ये भी कर लो, चलो। और जिन जिन गुनाहों से भी बचना मुमकिन हो आदमी उससे बचने की कोशिश करता रहे, अल्लाह से माफी मांगी, चलो इससे भी बच जाओ, इससे भी बच जाओ, हर गुनाह को आदमी छोड़ने का इंतजाम करे, फिक्र करे। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والحمد لله